हाय, मेरा नाम अक्षय है। मेरे को नेक में ग्राइंडिंग का इशू हो रहा था दिसंबर 2022 से, जो कि लगभग 4 महीने हो गए थे। उसमें कोई रिलीफ नहीं था। अभी मेरी एक सेटिंग हुई है एंड आई एम फीलिंग मच रिलैक्स्ड। ये कैसे स्टार्ट हुआ था आपको? मेरे को गर्ड का इशू था, जिसको एसिड रिफ्लक्स बोलते हैं। तो डॉक्टर ने मेरे को एक मेडिसिन दी थी, लीवोसल्प्राइड, जिसको मैं 4 महीने से यूज कर रहा था। तो अचानक ही मेरे को लगा कि लेग्स में कुछ ग्राइंडिंग हो रही है, देन शोल्डर्स में ग्राइंडिंग होने लगी, देन फिर पूरी बॉडी में ग्राइंडिंग हो रही थी। तो मैंने डॉक्टर को एक बात बताई, तो उन्होंने फिर बताया कि हाँ, इस दवाई का ये साइड इफेक्ट होता है। मैं बताना भूल गया था। उसके बाद फिर ये नेक में आ गया आपको? जी, फिर ये नेक में तो फिर मेरे को कंटिन्यूस ही रहा ये। अभी कितने टाइम से था नेक में आपको? सर, ये दिसंबर 2022 से। और कौन कौन सी मूवमेंट्स में ज्यादा फील होता था? लेफ्ट मूवमेंट, राइट मूवमेंट एंड कभी कभार अप एंड डाउन में। तो अभी जैसे सेशन के बाद उसमें 50-60% आराम है या जी, ज्यादा? 50-60% आई वुड से कि रिलीफ है। रिलीफ लग रहा है उसमें ग्राइंडिंग में? ठीक, थैंक यू सर। वेलकम।